अस्सलाम वालेकुम संगियों, के हाल चाल ने। बहु क्लास में मौसम बारिश लगी, टेक्सला चाम चाम पे करना। पहले थोड़ियां जी चल गया ताकि नो शहर नहीं बारिशां लिया। उस तो बाद डिटेल वीडियो दसने तुसा। बारिश ज़्यादा देर असल जी टेक्सले लगनी नहीं, थोड़ी सी देर लगनी फिर बंद होगा नहीं। जनाब मैं रेलवे स्टेशन से मौजूद हूँ। इतने में परवेज़ ने पकौड़े काफ़ी ज़्यादा रश है तो बारिश भी जी लगी है। कैमरे अखियां में जड़ा ना ऐसा मैं आख्या महफूज करके ना तुसां दसा। लोग चावां ते पकौड़े पे मारने। ये रेलवे स्टेशन है टेक्सला ना 1881 च बनाया है। गोरा सरकार ऐसा बनाया है। जनाब बारिश लगी है तो बारिशा से जरा मौसम मज़ीद अच्छा हो गया। आज तो मैं लगना पखे की लोड़ भी नहीं पाऊँ लगी। मामा परवेज़ पे कटना पकौड़े बल्कि पकौड़ियाँ। यकीनन मुँह जो पानी आया उसी ने ताक के जहाँ तक बंदा खा ना रहे उस तो पहले पहले पानी आना होना फिर बंदा राज बना। किड़े किड़े शहर ते किड़े किड़े मुल्क चुपे तक ने उन मनाल कमेंट करके भी दसना ने। आलू जो कदे नाल तले हों तो और मज़ा करूँ, लेकिन आलूओं का इतने काम नहीं होना है। छड़े पकौड़े वेसने वाले आलू या भले हों तो बारिश होवे चाह नाल बंदा खाना होवे अच्छे जो बने हों इंज ही नहीं। बाकी निकी फाटक वड्डी फाटक और आस पास ने एरिया च भी मैं अज वीडियो बनाई है। राती बारिशा नहीं अगे वो वीडियो भी आसी तो भी तकनी ने। कोई दौर ऐसा होना है कि बहुत वड्डियां बारिशां लगनी होंगी, 7-7 ध्याड़े लगियां रहनियां होंगी। हुण जनाब हाली किधर 7 महीना 6 महीना को बारिश होवे और वो भी कितनी के एवें 2-4 मिनट। ये सारे लोग पहले बाहर बैठे, बारिश लगी कि नहीं लगी दौड़ने अंदर आ रहे, पिछू बारिश ही रोक नहीं ये अंदर आन के पहने थे।
ये जनाब के चूने रेलवे स्टेशन की जी कैंटीन है उसमें दूध का दूध पानी का पानी। ये सब की घर है। अटेंशन, स्टैंड इजी। चाह पकौड़े जे के जिपे हों और बारिश तो अच्छी भी लगनी ना, तो साड़ी वीडियो भी तो कोई नहीं कि फाटका नहीं वीडियो ने। लोग जल्दी दुकाना पता नहीं क्यों बंद कर सकने। हालांकि मौसम तो ठीक ही। अगर जनाब सीखा थे कि भी आने रहने भी रख सकते हैं। ख्यास लगा है। धुआं तारी नस बीमारी, धुआं भी नाल लगा है। ये चूचा चिकुन परला जड़ा वो वड़ा गोशो। वाला नाल ना रोड भी धोता गया, साफ सुथरा चमचमाता रोड। जेड़े मुल्क तो बाहर होने संगी वो खास तौर पर वीडियो जो मैं उन्हें इस बनाना इतने भी बनाना, पर इतने इतना तक नहीं है। वीडियो बनाना बड़ी मेहनत करनी पैनी है भाई, मतलब स्विच कुछ हो भी बनना, कपड़े भी खराब होने नाल, कई बार मोबाइल भी स्विच बनना। लजीज खाने अंदरून टैक्स लेने जड़ा खासी मुड़ मुड़ासी। तूफान चखोड़ा है। अल्लाह सोने वाले जी, शब खैर, गुड नाइट।